ये राइड अनफॉर्चुनेटली मैं यहाँ पे डिसकंटिन्यू कर रहा हूँ. आई एम गोइंग टू क्विट फ्रॉम द राइड. आई एम गोइंग टू क्विट फ्रॉम द राइड. आई एम गोइंग टू क्विट फ्रॉम द राइड. So this entire promenade on our left, this is the Marina Beach, Chennai का सबसे बड़ा और सबसे famous beach है. जैसे मुंबई में गिरगांव चौपाटी और मरीन ड्राइव है, same way Chennai has Marina Beach. But गिरगांव चौपाटी तो बहुत छोटी है. This is like 5 kilometers. वैसे sunrise already हो चुका है, but कोरोना बीच हमने skip कर दिया and we are riding towards ECR now. रीजन भी अभी कहीं पे रुक के आपको दिखाता हूँ. होराइजन से कम से अप टू 10-15 डिग्रीज इट वॉज टोटली अ क्लाउड कवर, मतलब सनराइज दिखना पॉसिबल ही नहीं था. और अब जब सन दिखेगा तो इतना ब्राइट दिखेगा कि उससे कोई फोटो नहीं ले सकते ना वीडियो ले सकते हैं. वहां पे बैठ के टाइम पास करके कोई मतलब ही नहीं था. And here we are on the ECR, the East Coast Road. This is the beach right next to the road, and it will apparently be like this for the next 50 kilometers till Mahabalipuram. By the way, one thing that I noticed over here, her 100 meters of CCTV medians. See, all those red and blue blinkers. They have CCTV cameras and it's installed at every 100 meters. Such a strict surveillance over here. By the way, this is Mr. Nanda, a rider from Chennai. He has joined us for this ride and he will be riding with us till Bangalore. Hello friends, welcome back and thank you for tuning in once again to our channel. You're watching Counting Kilometers. If this is your first time here, we invite you to join our journey called Travel Life. You can do that by simply clicking the subscribe button and the bell icon so that you don't miss out on any of our future videos. And to keep in touch with us in real time, you can follow us on Facebook and Instagram. The handles are flashing right here on the screen. So, as I said, Mr. Nanda has taken us to a beautiful place on ECR. Sunrise ka to ye hal hai. So the sun has reached there. अभी तक दर्शन हुए नहीं है, बट दिस क्लाउड प्ले इज अमेजिंग. सी दिस, आई गॉट सम ब्यूटिफुल पिक्स विद द बाइक एंड दिस वॉकवे टू द बीच, इट्स ब्यूटिफुल. अभी लास्ट 4 दिन बचे हैं राइड के और आखिरी 2 दिनों में लगने लगा है कि हम किसी राइड पे हैं, बिकॉज एवरीडे वी आर स्टार्टिंग अर्ली. इनफैक्ट मी एंड नितेश ओनली वी आर स्टार्टिंग अर्ली एंड ट्राइंग टू विजिट सम प्लेस पॉसिबल. अदरवाइज पिछले 10 दिनों से क्या हो रहा था? अरे पक गया था मैं भाई, पक मतलब यार इट वाज लाइक स्टार्टिंग इन द मॉर्निंग एट 8, गोइंग टू सम प्लेस, हैविंग लंच, सिटिंग फॉर एन आवर फॉर अ मीटिंग, गोइंग टू अ प्लेस इन द रीचिंग देयर बाय नाइट, हैविंग मीटिंग, हैविंग डिनर एंड स्लीप. दिस इज नॉट द राइड ब्रो. सो नाउ वी आर राइडिंग. या वी वेक अप एट लाइक 4 or 5 इन द मॉर्निंग. Then we hurry up and then start our bike before 6 or 5:30. Then we come to some place like this. That's our ride. So let's meet local Hi. Riders from here. This is Mr. Nanda. Hello, sir. Hi. And he is the one who has taken us to this beautiful place. And sorry, I missed your name. Naveen. Naveen. Yeah. Hello. Hi. By the way, ये bike देखो, कौन सी bike है ये, जरा guess करके बताओ. इसके बारे में कुछ मैं बताऊंगा नहीं. Just guess and comment down here. कौन सी बाइक है और ये ऐसी बाइक कैसे बन सकती है? दिस इज पैशन फॉर राइडिंग. उन्होंने अपना राइडिंग गियर्स भी कस्टमाइज बना के लिया है टू मैच द कलर ऑफ हिज बाइक. वेल अभी तो यहाँ बैठ के थोड़ी देर आराम से गप्पे मारेंगे, फोटोग्राफी करेंगे एंड देन वील बी राइडिंग ऑन द ECR टूवर्ड्स महाबलीपुरम. सो ECR के मजे तो लेने हैं. लेट्स गो.
We've reached Mahabalipuram, and what do you think? Where are we going in here? Guess, kaha jayenge? Here we go, Mahabalipuram ke ek anokhe jagah pe. यार यहाँ तो रास्ते के किनारे एंशिएंट स्ट्रक्चर्स है, कहीं भी देखो ये तो मतलब इसके लिए कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है सी। मैन So I'll tell you now where we are exactly going. Hey, bhai, selfie ho gaya kya? Humko dikhane do, bhai. Here you are. Krishna's butterball, the magical stone that is somehow balancing on a slope. Let's go and see. We are doing some research here. Nitesh is doing some research. Yeah, exactly. I mean, how the Krishna's butterball is standing here. He's trying to figure out this thing. Look at the size. It's 250 tons. 250 tons, 6 meters by 5 meters. Wow. हाँ तो हमें अभी अभी पता चला है कि नितेश ही शक्तिमान है। हम हिलाने की कोशिश कर रहे हैं। पुराने जमाने के जो गंगाधर ही शक्तिमान थे, 21वीं सदी में नितेश ही शक्तिमान है। We are once again on such a beautiful road. This is somewhere between Mahabalipuram and Kanchipuram. I don't even know on which road we are riding. Nanda sir is taking us towards the highway to Bangalore. He is actually leading, but right now I've come ahead of him because I wanted to show this road and all this. It's amazing to ride with him. See this. ये मजा है राइडिंग का. वो सिक्स लेन हाईवे यार बोरिंग हो जाते हैं. This is real fun. Chennai Bangalore highway पे कोई कमी नहीं है sightseeing places की. After that small detour to Mahabalipuram, अभी हम वेल्लोर से आगे पहुंच गए. And now we are taking another detour of around 20 odd kilometers. यहाँ पे बहुत ही beautiful hill station है. Named as Yellagiri. और वहाँ पहुँचने का रास्ता उससे भी ज़्यादा beautiful है. So we are taking that route now. See, आगे से left लेना है. देखते हैं ये लगेरी में क्या है अपने लिए. Okay, so this is the Yellagiri hill station, and it's right here in front of us. But the milestone says it is 14 kilometers away. मतलब समझ रहे हो? यहाँ पे भी बहुत ही सुंदर सा बढ़िया सा घाट मिलने वाला है. आर यू रेडी फॉर इट? क्या दिख रहा है यार सामने का रोड़ी? ओके नाउ आई कैन सी ओवर देयर समवेयर. अगेन ज़िगज़ैग टर्न्स है, मजा आएगा. ओके सो एट द बिगिनिंग दे हैव रिटन इट ओवर हियर. 1410 meters altitude gain hota hai within 14 hairpin bends. So it's going to be quite a amazing ghat. And we are off into it.
यार लगता है यहाँ पे भी वही प्रॉब्लम होने वाली है जो कोंडावेडू में हुई थी. इतने बंदर है. अभी मैंने देखा दो बाइक्स खड़ी थी और बाइक के बाजू में लोग बैठे हैं, फिर भी बंदर बाइक के ऊपर चपट रहे थे. कुछ बैग वगैरह है तो उसके ऊपर. तो यहाँ पर भी कैसे व्लॉग करने मिलेगा. ऊपर जाके कुछ ना कुछ तो होगा देखने लायक, लेकिन आपको दिखाऊं कैसे. भाई करने देना काम. 14 में से 10वां हेयरपिन बेंड है ये, और यहाँ से दिखने वाला व्यू भाई भाई ये देखने लायक है. सीधे इतना ऊपर आ गए 10 टर्न्स में. कहाँ से स्टार्ट किया था पता नहीं. ब्यूटीफुल. बारह नंबर टर्न के बाद ऐसा लगा अचानक दूसरी दुनिया चालू हो गई. ठंडा छोड़ो वो नीलगिरी अचानक चालू हो गया ना, नीलगिरी के पेड़ मस्त लगा. गाइस टेक माय वर्ड, दिस इज अ ब्यूटीफुल प्लेस. नीचे से ऊपर 12 किलोमीटर के इस घाट में कम से कम ना टेम्परेचर में 10 डिग्री का फर्क पड़ा है. मतलब अगर अभी और एक घंटा यहाँ पे रुकना है ना तो आई हैव टू वेयर माय थर्मल्स. इतना ठंडा है यहाँ पे. दिस इज ब्यूटीफुल. एक तो रोड, नेचर और जो ड्राइव है ना, मज़ा आया. आपने देखा ही अभी. वापस जाते वक्त फिर और मज़ा करेंगे. फिलहाल हमें तो ज़्यादा टाइम नहीं है रुकने के लिए, सो विल जस्ट हैव अ कप ऑफ कॉफ़ी एंड लीव. लुक एट द सेटअप, सो ब्यूटीफुल. क्या बात है. खतरनाक. क्या जजमेंट है यार इसका. वेल वी आर ऑन द वे बैक नाउ. सनसेट होने ही वाला है, बट देयर इज नो पॉइंट वेटिंग फॉर इट, क्योंकि जो सुबह की कहानी थी वही अभी भी है. ऑल क्लाउड्स. इट्स बेटर वी कंटिन्यू ऑन आवर वे, बिकॉज बैंगलोर इज अनदर 160 किलोमीटर्स, और 160 में से आखिरी 30 किलोमीटर्स में मोस्ट प्रोबेबली 2 घंटे लगेंगे टू एंटर इन टू द सिटी. हाँ अभी तो बस इतना ही चाहिए, सनसेट देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से नीचे आने के बाद गायब हो जाएगा वो. और हम भी नीचे पहुंच चुके हैं. 14 में से 13 हेयर पिन बेंड्स उतर चुके हैं एंड दिस इज द लास्ट वन इन फ्रंट ऑफ मी. और इसके बाद विल बी बैक टू द हाईवे इन सम 15 किलोमीटर्स और सो, नो 8 किलोमीटर्स, और फिर 140 किलोमीटर्स टू बंगलुरु. That's how they pronounce it nowadays. By the way, we are still in the state of Tamil Nadu. Karnataka mein enter nahi kiya hai abhi tak. So state number 13 is yet to come. So that's it from Yelagiri. See you on the highway after some time. Tada bhaiya. So almost 11 o'clock in the night, we've reached Bangalore. All the formalities are done and there's a important thing I have to want to share. ये ride unfortunately मैं यहाँ पे discontinue कर रहा हूँ. I'm going to quit from the ride. It's not that golden quadrilateral ride complete नहीं होगी. Of course I'll ride from here to Mumbai. So golden quadrilateral ride तो complete होगी, but from here to Mumbai, like from Bangalore to Mumbai, I won't be a part of Ride for Bharat ke Veer.